अपन ने तेरे इकलौते बाप को किडनैप किया है। अगर अपने बाप की औलाद है तो अपन को फिरौती देकर अपने बाप को ले जा। अरे बॉस, फिरौती मांग रहे हो या चैलेंज कर रहे हो? सीधे सीधे पैसे मांगो ना। हाँ देख, तेरा बाप अपन के कब्जे में है। अगर उसको छुड़ाना चाहता है तो 1 करोड़ रुपए लेकर आ और उसको ले जा। और अगर तूने जरा भी होशियारी करने की कोशिश की तो तेरे कुत्ते के छोटे छोटे टुकड़े करके तेरे बाप को खिला देगा। हैं? ये क्या बोल रहे हो बॉस? अपन का मतलब है तेरे बाप के छोटे छोटे टुकड़े करके तेरे कुत्ते को खिला देगा। 1 घंटे के अंदर अंदर पैसा मिल जाना चाहिए।